एक ओंकार परमात्मा एक है, सत नाम उसका नाम सच है, करता पुरख ओ करतार सर्व व्यापक है, निरपो ओ पो रहत है, निर्वैर उसका किसी नाल भी वैर नहीं है, अकाल मूरत ओ काल रहित है, अजूनी ओ जूना विच नहीं आउंदा, सैवं उसका प्रकाश अपने आप तो ही होया है, गुर प्रसाद उस परमात्मा नू गुरु की कृपा दे नाल प्राप्त किया जा सकता है, राग वडहंस महला पहला घर पहला, राग वडहंस के पहले घर विच उचारण की हुई यह धन गुरु नानक देव जी की बाणी है, अमली अमनला अंबड़ै मच्छी नीर ना होए, अफीमी आदिक अमली नू जे अफीम आदिक अमल नशा ना मिले ता ओ मरदा जांदा है, जे मच्छी नू पानी ना मिले ता ओ तड़प पैंदी है। इसे तरह हे परमात्मा तेरा नाम जिन्हां दी जिंदगी दा सहारा बन गया है ओ तेरी याद तो बिना नहीं रह सकते, उन्हां नू होर कुछ भी चंगा नहीं लगता, जो रत्ते सह अपने तिन भावै सब कोय, जो बंदे अपने खसम प्रभु दे प्यार विच रंगे होए हन ओ अंदरों खिड़े रहिंदे हन, उन्हां नू हर कोई चंगा लगता है, हो वारी वंजा खन्नी है वंजा तो साहिब के नावै रहाओ, हे मेरे साहिब मैं तेरे नाम तो सदके जांदा हाँ कुर्बान जांदा हाँ, साहिब सफलियो रुखड़ा अमृत जाका नाओ, साडा मालक परमात्मा फला वाला एक सोहना रुख समझ लवो, इस रुख का फल है उसका नाम, जो जीवन अटल आत्मक जीवन देन वाला रस है, जिन पिया ते तिप्त पे हो तिन बलहार जाओ, जिन्होंने ये रस पीता है वह माइक पदार्था की भुख त्रै वलों रज जाते हैं, मैं उन्हों तो कुर्बान जाता हाँ, मैं की नदर ना आवे ही वसै हंबिया नाल, हे परमात्मा तू सब जीवा दे अंग संग वसदा है पर तू मैनू नहीं दिसदा, तिखा तिहाया क्यों लहै जा सर पीतर पाल, जीव दी ये किन्नी अभागता है कि उसदे अपने अंदर ही पानी दा सरोवर होवे अते ओ प्यासा तड़पदा फिरे, पर त्रै नाल तड़पणे नू पानी लब्बे भी किवें, जो उसदे अते उसदे अंदरले सरोवर दे विचकार कंध बनी होवे, भाव माया दे मोह दी बनी कोई कंध अमृत सरोवर विच्चों नाम जल तक पहुँचन नहीं दिंदी, नानक तेरा बाणिया तू साहिब मैं रास, हे परमात्मा मेहर कर तेरा दास नानक तेरे नाम दा वंजारा बन जाए, तू मेरा शाह होवें तेरा नाम मेरी पूंजी बने, मन ते धोखा तां लहै जा सिफत करी अरदास, मेरे मन तो दुनिया वाला सहम तदों ही दूर हो सकता है जे मैं सदा ही प्रभु दी सिफसला करता रहा, जे उसदे दर ते अरदास अरजोई करता रहा, वडहंस महला पहला राग वडहंस विच उचारण कीती होई ए धन गुरु नानक देव जी दी बाणी है, गुणवंती सहो रावया निर्गुण कूके काए, जिस जीव स्त्री दे पल्ले ए गुण है, भाव जिस जीव स्त्री नू यकीन है कि परमात्मा ही सुखा दा सोमा है ओ प्रभुपति दा पल्ला फड़ के उस नू प्रसन्न कर लैंदी है अते आत्मक सुख माणदी है, पर जिस दे पल्ले ए गुण नहीं है अते जो थां थां भटकदी फिरदी है ओ आत्मक सुख वास्ते व्यर्थ ही तरले लैंदी है, जे गुणवंती थी रहै तां भी सहो रावण जाए, हाँ जे उसदे अंदर भी ये गुण आ जाए ता खसम प्रभु नू प्रसन्न करन दा सफल उद्यम कर सकती है, मेरा कांत रिसालू की तन अवरा रावे जी रहाओ, हे भैन जिस जीव स्त्री नू ये यकीन बन जाए कि मेरा खसम प्रभु सारे सुखा दा सोमा है ओ खसम प्रभु नू छड़ के होरना नू सुखा दा वसीला समझ के प्रसन्न करन नहीं तुरी फिरदी,
करनी कामण जे थी जे मन धागा होए। जे जीव इस्त्री दा उच्चा आचरण कामण पाण दा काम देवे आते जे उसका मन धागा बने। माणक मुल ना पाईए लीजे चित परोए। ता इस मन धागे दे राही उस नाम मोती नू अपने चित विच परो ले। धन पदार्थ आदिक किसी मुल नाल ओ नहीं मिल सकता। राहो दसाई ना जुलां आंखां अमड़ी आस। पर निरियां गल्लां नाल हे सुख सागर तेरे चरणा विच नहीं पहुँच सकीदा। हे पति प्रभु जे मैं तेरे देश दा सदा राह ही पुछदी रहा पर उस रस्ते उत्ते तुरा कदे भी ना। मोह नाल भी आखी जावा के मैं तेरे देश तक अपड़ गई हाँ। तैसह नाल अकू आना क्यों थी वह कर वास। उंज कदे तेरे नाल बोल चाल ना बनाया होवे कदे तेरे दर ते अरदास भी ना कीती होवे इस तरह तेरे चरणा विच टिकाणा नहीं मिल सकदा। नानक एकी बाहरा दूजा ना ही कोई। हे नानक ए यकीन जान के एक परमात्मा तो बिना कोई भी सुख दाता नहीं है। तैसह लगी जे रहै पी साहो रावै सोए। इसलिए उसदे दर ते अरदास कर अते आख हे प्रभु पति जेड़ी जीव स्त्री तेरे चरणा विच जुड़ी रहिंदी है ओ तेनू प्रसन्न कर लैंदी है अते आत्मक सुख माणदी है। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।